तो हेलो दोस्तों, ये हमारा सेमी एसी फॉर्म है जो लगभग 2 साल प्लस हो गया है। और इस रात हमारा जो बर्ड आया था वो काफ़ी अच्छा था। बाद में कुछ दिनों बाद उसमें किडनी और लीवर का थोड़ा प्रॉब्लम आ गया है और उसी के कारण मोर्टेलिटी भी अभी थोड़ा बढ़ गया है। तो उसका मेडिसिन चल रहा है अभी। उम्मीद करते हैं हमारा बर्ड स्वस्थ और मस्त रहे और हमें काफ़ी अच्छा